बर्फी को तू बेअक्ली मान रहा? अजी कैसी बात कर रही हो? अकली थारे में, थारे कुनबे में। और एजुकेशन एजुकेशन तो यहाँ इमाम दस्ते में कूट रखी है। और यू थारा घर हो स्वर्ग तय कम नहीं। जो यहाँ आके फंस गया, मतलब जो यहाँ आ गया, उसका के जाने को जी करे। और थारे भाण भाइयों में कितना प्यार है। ओए होए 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 होए। मेरी तो मजबूरी है जी, जो जाना पड़ रहा है। बस तुम मुझे एक बार जान दो। बिल्कुल ना जान दूं। तू तो यूँ सोच रहा होगा कि बर्फी